दोस्तों, आप जानते हैं कि खांसी एक बहुत आम सी बात समझी जाती है। हमारे इर्द गिर्द हर वक्त कोई ना कोई खांसता रहता है, लेकिन आज इसके बारे में आप तफसीली जानेंगे। इससे पहले कि हम अपनी बात का आगाज करें, आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे YouTube चैनल हेल्थ टिप्स टाइम को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करते हुए आल कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिएगा। खांसी एक फितरी अमल है जिसके जरिए सांस की नालियों, फेफड़ों और गले में जमा होने वाले मवाद की सफाई होती है। बलगमी रास्तों में गर्दो गुबार जमा हो जाता है जो खांसी के जरिए साफ हो जाता है, और ये एक इज़्तिरारी यानी गैर इरादी अमल भी है, और ये कभी कभार ही किसी तशवीशनाक सूरत हाल की अलामत होती है। खुश्क खांसी खारशावर होती है और इससे कोई बलगमी मादा पैदा नहीं होता। सीने से उठने वाली खांसी का मतलब ये है कि बलगमी मादा पैदा होता है जो आपके तनफ्फुस के रास्तों को साफ कर देता है। खांसी की ज्यादातर इक़साम 3 हफ्तों में ख़त्म हो जाती हैं, लिहाजा किसी इलाज की ज़रूरत पेश नहीं आती। लेकिन खांसी तवातर के साथ हो तो फिर अपने मुआलिज से मुआयना करवाना एक अच्छी बात है ताकि वो इसकी वजह मालूम कर सके। खांसी की वजह, इस सिलसिले में 2 किस्म की खांसी है जिसके बारे में आप जानेंगे। एक मुख्तसर मुद्दत वाली लेकिन शदीद, और दूसरी मुतवातिर यानी पुरानी खांसी। मुख्तसर मुद्दत की खांसी की अमूमी वजूहात: सांस के बालाई रास्ते का इन्फेक्शन जिसे अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन कहा जाता है, जो गले, सांस की नाली या सांस की नसों को मुतासिर करता है। मिसाल के तौर पर सर्दी, नज़ला, नरखुरे का वर्म, नाक के नथनों की सोजिश या काली खांसी। सांस की नाली के निचले हिस्से का इन्फेक्शन जो फेफड़ों या सांस के रास्तों को मुतासिर करता है। मिसाल के तौर पर शदीद किस्म की हल्क की सोजन या नमूनिया। कोई एलर्जी, मिसाल के तौर पर एलर्जी की वजह से नाक की सोजिश या तबकाही। किसी तवील मुद्दत की बीमारी का अचानक उभर आना, मसलन दमा, फेफड़ों में खलल पैदा करने वाला दरीना मर्ज COPD या दरीना हल्क की सोजन। बजरिए सांस अंदर जाने वाला गर्दो गुबार या धुआं। कभी कभार मुख्तसर मुद्दत वाली खांसी मर्ज की पहली अलामत के तौर पर जाहिर होकर मुतवातिर खांसी का सबब बन जाती है। मुस्तकिल खांसी की वजूहात: सांस की नाली के अंदर मौजूद तवील मुद्दत का इन्फेक्शन, मसलन देरीना हल्क की सोजन, दमा, ये आम तौर पर दीगर अलामात का सबब बनता है, मसलन खरखराहट, सीने में तनाव और सांस का फूल जाना। एलर्जी: सिगरेट नोशी के करने वाले शख्स की खांसी भी COPD की अलामत हो सकती है। सांस की नालियों का फैलाव, जहां फेफड़ों में जाने वाली हवा के रास्ते खिलाफे मामूल तौर पर खुल जाते हैं। नाक की सोजिश या नाक के नथनों की सोजिश का सबब हो सकता है। मैदे और खुराक की नाली के स्याल का मर्ज, जिसे GORD कहा जाता है, जहां मैदे के टपकने वाले तेजाब की वजह से गले में झंझलाहट पैदा होती है। तजवीज़ करदा दवा जैसा कि एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर, जिसको दिल के मर्ज और हाई ब्लड प्रेशर के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है, बहुत सी सूरतों में डॉक्टर को फिक्र नहीं होती कि खांसी खुश्क है या बलगमी, बल्कि उसको ये मालूम करने की ज़रूरत होगी कि आया आप मामूल से हटकर स्याह बलगम ज्यादा मिकदार में निकाल रहे हैं या नहीं। मुस्तकिल खांसी कभी कभार ही किसी तशवीशनाक मर्ज की अलामत हो सकती है, मसलन फेफड़ों का कैंसर, फेफड़ों की शरियानियों में खून जम जाना या TB। बच्चों की खांसी: बच्चों में खांसी की वजूहात आम तौर पर वही होती हैं जिनका हमने जिक्र किया है। मिसाल के तौर पर सांस की नाली में इन्फेक्शन, दमा या GORD सब के सब बच्चों को मुतासिर करते हैं। ताहम बच्चों में ज्यादा आम वजूहात ये हैं: नरखरे की नालियों की सोजिश,
सांस की नाली में एक मामूली नोयत का इन्फेक्शन जो कि आम तौर पर जुकाम जैसी अलामात का सबब पैदा करता है। खुन्नाक, जब बच्चा अंदर की तरफ सांस लेता है तो ये एक नुमायां किस्म की दरश्त खांसी और सख्त आवाज पैदा करती है जिसको खरखराहट कहते हैं। काली खांसी, इस तरह की अलामात तलाश करें, मसलन खांसी के सख्त किस्म के दौरे, उल्टी और हू की आवाज और खांसी के बाद हर सांस तेजी के साथ आना। आम तौर पर बच्चे में मुस्तकिल खांसी की मौजूदगी एक दरीना किस्म की तशवीशनाक बीमारी हो सकती है, मसलन मोरूसी बीमारी। डॉक्टर से कब रुजू किया जाए? अगर आपके बच्चे को 1 या 2 हफ्तों से खांसी हो रही है तो आम तौर पर डॉक्टर से मिलने की जरूरत नहीं होती, ताहम आप तिब्बी मशवरा हासिल करें। अगर आपको 3 हफ्तों से ज्यादा देर तक खांसी हो चुकी है, अगर आपको शदीद खांसी है, आपकी खांसी में खून आता है या आपकी सांस फूलती है, सांस लेने में मुश्किल पेश आती है या सीने में दर्द होता है, वजन में बिलावजह कमी आ गई है, आप किसी भी दीगर परेशान कुन अलामात से दो चार हैं, मसलन आवाज में मुस्तकिल तब्दीली या आपकी गर्दन पर सोजन या गुठलियां। अगर आपके मुआलिज को समझ नहीं आ रही कि आपकी खांसी का सबब क्या है तो आपको मुआयने के लिए अस्पताल के माहिर के पास भेज सकते हैं। वो टेस्ट लेने का भी कह सकते हैं, मसलन एक्सरे, एलर्जी टेस्ट, सांस का टेस्ट और इन्फेक्शन का जायजा लेने के लिए आपके बलगम का तज्जिया करना। दस्तयाब इलाज, मुख्तसर मुद्दत की खांसी के लिए इलाज हमेशा ज़रूरी नहीं होता क्योंकि ये वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो सकती है जो कि चंद 1 हफ्तों के अंदर अंदर खुद ब खुद ही बेहतर हो जाएगी। आप काफ़ी मिकदार में महलूल पीते हुए और दर्द कम करने वाली दवाएं मसलन पैरासीटामोल या आइब्रूफेन इस्तेमाल करते हुए घर में रहकर आराम कर सकते हैं। इसमें आपको खांसी में अफाक आएगा। खांसी की दवाइयाँ और इलाज, अगरचे बाज़ अफराद को इससे मदद मिलती है लेकिन वो अद्वियात जो आपकी खांसी को रोकने या आपके बलगम को दबा देने का दावा करते हैं उनको आमतौर पर तजवीज़ नहीं किया जाता। इसकी वजह यह है कि इस बात की कम शहादत मिलती है कि ये आम घरेलू इलाज से ज़्यादा बेहतर हैं, लिहाजा ये किसी के लिए भी मौजू नहीं है। दी मेडिसिन्स एंड हेल्थ केयर प्रोडक्ट्स रेगुलेटरी एजेंसी MHRA तजवीज़ करते हैं कि खांसी और नज़ला ज़ुकाम की काउंटर पर फरोख्त की जाने वाली अद्वियात 6 साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं दी जानी चाहिए। 6 ता 21 साल की उम्र के बच्चे सिर्फ डॉक्टर या फार्मासिस्ट के मशवरे से ही इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। घरेलू नुस्खे इस्तेमाल करें जिनमें शहद और लीमू शामिल होता है, मुफीद और मजबूत हो सकते हैं। 1 साल से कम उम्र के शीरख्वार बच्चों को शहद नहीं दिया जाना चाहिए क्योंकि शीरख्वार बच्चा जहरीले असरात से दो चार हो सकता है। बुनियादी वजूह का इलाज करना, अगर आपकी खांसी मखसूस वजूह से है तो इसका इलाज मददगार हो सकता है। मिसाल के तौर पर आपकी सांस की नाली में मौजूद सूजन को कम करने के लिए बजरिया सांस स्टीराइड्स इस्तेमाल करके दमे का इलाज किया जा सकता है। जिन अशिया से आपको एलर्जी है उनसे इज्तनाब करते हुए और एंटी हिस्टामिन लेते हुए एलर्जी का इलाज किया जा सकता है। बैक्टीरिया की वजह से इन्फेक्शन का इलाज एंटीबायोटिक से किया जा सकता है। आपके मैदे की तेजाबियत का असर ख़त्म करने के लिए GORD का इलाज तेजाबियत ख़त्म करने वाले मादे और दवा के साथ किया जा सकता है ताकि आपके मैदे की पैदा करदा तेजाबियत की मिकदार को कम किया जा सके। आपकी सांस की नालियों को चौड़ा करने के लिए COPD का इलाज सांस की नाली को फैलाने वाले मादे के साथ किया जा सकता है। अगर आप सिगरेट नोशी करते हैं तो इसका तर्क कर देना भी खांसी को बेहतर कर सकता है। तो दोस्तों, ये थीं आज की चंद बातें खांसी के हवाले से। उम्मीद करते हैं
کہ آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں۔ اگلی ویڈیو میں مزید ٹاپکس کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔